कुछ लोग बीम और स्लैब को एक साथ नहीं बनाते हैं। वो पहले बीम बनाते हैं, बीम का ऊपरी भाग खुला रखते हैं स्लैब की रॉड को मिलाने के लिए। यह बीम बनाने का बहुत गलत तरीका है। सही तरीका यह है कि आप बीम और स्लैब को एक साथ बनाइए। ऐसे में स्लैब और बीम को मिलाकर जो बीम बनती है उसे टी सेक्शन बीम बोलते हैं। ये बीम नॉर्मल रेक्टेंगुलर सेक्शन बीम से ज्यादा डीप होने की वजह से ज्यादा मजबूत होती है।